हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल इलाहाबादी गर्ल बबीता राज। मैं बबीता। फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज का जो वीडियो फ्रेंड्स वो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे बहुत सारे फ्रेंड ने मुझसे पूछा है दीदी अजवाइन चाय क्या है, और शायद उन्होंने मेरा कई ब्लॉग भी देखा जिसमें मैं ये चाय पी रही हूँ। उन्होंने मुझसे पूछा दीदी ये कौन सी चाय है। तो मैं आपको बताऊंगी अजवाइन चाय है, ब्लैक टी है जिसको मैं अक्सर पीती हूँ। मैं यही चाय पीती हूँ और इस चाय से आपका वेट कंट्रोल में भी रहता है और साथ ही कम भी होता है। अगर आप इसे दिन में 2 से 3 बार पी रहे हो तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बल्कि आपके पास कई ऐसी बीमारियां होंगी जो आपके पास नहीं आएंगी। जैसे आपको जुकाम, खांसी, कफ की प्रॉब्लम है और आपको अक्सर जुकाम होता रहता है, तो आप इस चाय को पियोगे 2-3 दिन में ही आपका जुकाम जो है दूर हो जाएगा। और ठंड में इस चाय को आप पी रहे हो ना तो आपको जुकाम तो नहीं होने वाला है, होगा भी तो 1-2 दिन में चला जाए। चाय को आप सुबह पी सकते हो। दूध वाली जो चाय पीते हो उसकी जगह पे आप ये वाली चाय पियो। टेस्ट तो आपको चाय का आएगा ही और साथ ही आपका वेट भी कम होगा। तो चलिए देख लेते हैं इस चाय को कैसे बनाना है और कैसे पीना है। तो फ्रेंड्स, ये हो मेरी चाय जिसकी मैं तारीफ़ करती रहती हूँ और ये मैं अक्सर ये चाय पीती हूँ और आप लोगों ने मेरे ब्लॉग में मुझे देखा होगा पीते हुए। ये काढ़ा है, एक तरह से अजवाइन चाय है और ये इस मौसम में कोरोना वायरस से मतलब आपको काफ़ी हद तक बचाएगा। मतलब आपको खांसी, जुकाम, कफ की कैसी भी प्रॉब्लम होना दूर कर देता है। तो चलिए देख लेते हैं इसे क्या क्या चाहिए आपको बनाने के लिए। तो यहाँ पे आपको चाहिए कुटी हुई काली मिर्च, ब्लैक पेपर, आपको चाहिए अजवाइन 1 स्पून, चाय पत्ती आपको स्वाद के अनुसार चाहिए और मैं यहाँ सौंठ ले रही हूँ। आप पूछोगे सौंठ क्या होता है? जो अदरक होती है उसे सुखा करके उसका जो पाउडर मार्केट में मिलता है ना, अदरक का पाउडर, उसे सौंठ कहते हैं। तो मैंने यहाँ पे 1 स्पून ये सौंठ लिया। ये बहुत ज़्यादा गर्म होती है जो आपकी खांसी, कफ के प्रॉब्लम को दूर करता है, साथ ही आपका वेट भी कम करता है ये, ठीक है। और इसका स्वाद मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं अदरक कम यूज करती हूँ, सौंठ ज़्यादातर मैं पीती हूँ। और ये मैंने अपने स्वाद के अनुसार चाय पत्ती ली है। अगर आप चाय पत्ती डालना चाहो तो भी ठीक है, नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं। और यहाँ मैं हरी चाय पत्ती ली हूँ, आपके पास है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं। और यहाँ मैंने तुलसी की पत्ती ली है। अदरक देखिए मैंने थोड़ा सा लिया है क्योंकि मैं सौंठ डाल रही हूँ, इसलिए अदरक भी मैंने थोड़ा सा ही लिया है। आप यहाँ पे लौंग भी डाल सकते हो और छोटी इलायची भी डाल सकते हो। वो मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि लौंग से मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है और इलायची मेरी ख़त्म हो चुकी है और इस समय मिल नहीं रही है, ठीक है। और ये 1 कप पानी है, आपको दिख रहा होगा। यहाँ मुझे 1.5 कप पानी लेना है इस चाय को, काढ़ा को बनाने के लिए, ठीक है। फ्राई पैन में डाल देते हैं 1.5 कप पानी। इस कप से मैं 1.5 कप पानी ले रही हूँ कॉफ़ी मग से, ठीक है। पानी आपने लिया है, जब आपका काढ़ा बन जाएगा, चाय बन जाएगी तो ये 1 कप हो जाएगा। इतना आपको ध्यान रखना, तब तक आपको इसे उबालना है। डाल देते हैं। सबसे पहले मैंने चाय पत्ती डाली है, तुलसी की पत्ती डाली है, अदरक डालूंगी, अजवाइन डालूंगी। 1 स्पून मैंने अजवाइन लिया। अजवाइन गर्म होती है, अगर आपको प्रॉब्लम होता है, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही तो आप ½ स्पून लीजिएगा। अजवाइन मैं इसलिए ले रही हूँ क्योंकि ये भी गर्म होती है, कफ खांसी दूर करती है, साथ ही आपका वेट भी कम करती है। और जो ब्लैक पेपर है, काली मिर्च है ना, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं बहुत ज़्यादा पीती हूँ। तो आप यहाँ पे आधा ही लेना, ½ स्पून ही लेना। अदरक का टुकड़ा भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है, अदरक। और इन सबको उबलने दूँगी और इसका उबाल तब तक आना है जब तक ये जो 1.5 कप पानी था 1 कप ना हो जाए। फिर इसके बाद आपको डालना है चाय पत्ती स्वाद के अनुसार। मैं मतलब ब्लैक टी जब मैं पीती हूँ तो कम चाय पत्ती यूज करती हूँ। आप डालना चाहो तो भी ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। यहाँ पे आप चाहो तो चुटकी भर या ½ स्पून हल्दी डाल सकते हो, ठीक है। हल्दी भी काफ़ी अच्छा होता है, आपकी मतलब काफ़ी प्रॉब्लम जो होती है उसे दूर करता है, खांसी कफ की प्रॉब्लम होती है उसे दूर करता है। अब लास्ट में मैं गैस को स्लो करके ये सौंठ पाउडर डालूंगी, बिल्कुल लास्ट में आपको डालना है। अगर आपके पास इस टाइम है तो आप डालो, नहीं है तो आप अदरक से ही काम चला लो, ठीक है। यहाँ पे आप गुड़ भी डाल सकते हो, चीनी भी डाल सकते हो, शुगर फ्री भी डाल सकते हो। मैं यहाँ पे चीनी डालूँगी और चीनी डालूँ कि ना डालूँ बात की बात है। और ये आपका काढ़ा बन गया है, क्योंकि जब मुझे चाय अच्छी पीनी होती है, स्वाद के लिए पीना होता है ना, तो मैं यहाँ चीनी यूज करती हूँ। और जब मुझे वेट कम करना होता है
तो मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं डालती हूँ, इसके ऐसे ही पीती हूँ। ठीक है, आप यहाँ पे नींबू भी निचोड़ सकते हो। और ये मसाला चाय है, ब्लैक टी है, काढ़ा है, वेट भी कम करता है, आपकी खांसी जुकाम कफ कैसी भी प्रॉब्लम उसे दूर कर देता है। मेरी बात मानो, आपको जुकाम खांसी है ना, इसे दिन में 2 बार पी लो, आपकी खांसी जुकाम 2 दिन में ही गायब हो जाएगी। फ्रेंड्स, मैं यही चाय पीती हूँ और मुझे खांसी जुकाम जो भी प्रॉब्लम होती है ना 2 दिन में गायब हो जाती है, मुझे दवा नहीं लेना होता है। और अगर आप ये चाय पी रहे हो तो आपको किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं होने वाली है।